आज जो कविता मैं आप सभी के सामने साझा करना चाहती हूँ वो मेरे दिल के काफी करीब है। ये उस शहर के बारे में है जहाँ मेरा पूरा बचपन गुजरा, जहाँ मेरा खूबसूरत सा लड़कपन गुजरा। उस जगह को छोड़ना जहाँ की हर गलियों में, हर कूचों में हमारी मुस्कुराहटों का बसेरा था। हर किसी के लिए आसान नहीं होता, खासकर उनके लिए जिन्हें हर छोटी चीजों को अपने जज्बात से जोड़ने की आदत होती है। ये कविता मैंने तब लिखी थी जब अपने शहर को छोड़कर नई जगह जाने का समय धीरे धीरे पास आ रहा था। चलिए शुरू करते हैं। खट्टी मीठी यादों के तराने लिए जहां साल बीते हम सयाने हुए, नापे हर रास्ते जो पुराने हुए, देखते ही देखते उस शहर के लिए हम बेगाने हुए। मिट्टी में जहां गूंजी थी किलकारियां, हर चौराहे में बिखरी थी भरपूर शैतानियां, मोहल्लों में जिसके की थी सारी मनमानियां, आज भा नहीं रही उस शहर को हमारी नादानियां। हमारे हार को जिसने अपने सीने से लगाया, जीत के जश्न को जोरों शोरों से मनाया, हर दुख दर्द को खुली बाहों से अपनाया, गुजरते वक्त के साथ उस शहर ने चुपके से अपना दामन चुराया, जिसने जिंदगी का हर पाठ बखूबी से पढ़ाया, उम्मीदों के तरंग को आसमां तक पहुंचाया, जिसकी इमारतों ने भी देख सर था झुकाया, उस शहर को सालों का ये हमारा सफर है रास ना आया। दूर रहने पर जिसकी याद है सताए, हर बीते लम्हों की जो देता है गवाही, सुनहरे सपनों को जिसने पंख है लगाई, आज उसी शहर को हमारी गैर मौजूदगी क्या बहुत है लुभाए, जिसने हमारे बचपन को सवारा, दिए दोस्त जो बने जीने का सहारा, जिसकी गलियों में अपना सारा जीवन गुजारा, उस शहर को अब हमारा रहना नहीं है गवारा। खैर अब क्या करें, जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ कीमती चीजों को पीछे छोड़ना ही पड़ता है। पर इस बात में पूरी सच्चाई है कि कल मैं इस दुनिया के किसी भी कोने में रहूं, मुझे मेरा शहर सबसे ज्यादा प्यारा होगा। आखिर उस शहर को भी तो मेरी याद थोड़ी बहुत आती ही होगी।